रेसिपी है बटरफ्लाई चिकन। ये बहुत ही टेस्टी स्नैक्स हैं, इन्हें आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए लाल मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, नमक 1 टीस्पून या हस्बे जायका, कुटी लाल मिर्च 1 टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, काला नमक 1 चुटकी, लहसुन अदरक का पेस्ट 1 टेबलस्पून, बटर 1 टेबलस्पून, नींबू का रस 2 टीस्पून, सोया सॉस 1 टीस्पून, कॉर्नफ्लोर 3 टेबलस्पून, मैदा 3 टेबलस्पून और आधा किलो बोनलेस चिकन जिसे क्यूब्स में काट लिया है। इन सब चीज़ों को चिकन में शामिल करें और अच्छे से मिक्स कर लें। दो अदद आलू ले। आलू को इतना बारीक काटें कि ये आराम से बेंड हो जाए। इसमें 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और हाफ टी स्पून या हस्बे जायका नमक डालकर मिक्स कर लें। अब टूथपिक पर आलू और चिकन क्यूब्स को इसी तरह लगाएं जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब एक पैन में ऑयल गरम करें और इसमें बटरफ्लाई चिकन डीप फ्राई कर लें। मीडियम फ्लेम पर गोल्डन कलर आने तक फ्राई करें। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।